Hello everyone, this is Ankush Bahuguna. Welcome to my YouTube channel. Okay, sorry, I actually thought I'll be very happy and chirpy when I shoot this introduction, but mujhe bhi bahut zyada anxiety ho rahi hai. But anyway, I'm still going to do this. There's been a life update jo main tumhe ek mahine se nahi bataya hai. उसने बहुत रकस क्रिएट किया था. बिल्कुल डरो मत. मुझे बेटर अपॉर्चुनिटीज मिलेंगी. ये बोलने में भी डर लग रहा है क्योंकि व्हाट इफ नहीं मिले, व्हाट इफ जस्ट द होल फियर ऑफ फेलियर. एंड पता नहीं, मतलब मुझे हमेशा से मुंबई से थोड़ा डर लगा है, बिकॉज मैं थोड़ा इंटिमिडेट हो जाता हूँ. यहाँ चीजें बहुत कट थ्रोट है. It's a very fast-paced city and I'm very weak-hearted. So meri basically abhi fati padi hai. But we're doing this finally. Main bahut ro chuki hu aaj. Kyun? Tu ja raha hai. Tu aayi na, tu aati rehti hoongi. Nahi aati main. Ankush, you really need to have boundaries between your personal life and your professional life. Everything cannot be capitalized for your career. Is anything real in this world, yeah, or everything is for the camera? Yeah, I need to shoot the vlog. Just look at me. We have real emotions to give here, but we're not giving that because we don't want to be part of a social media exercise. I'll still put this. Are you guys going to be sad when I go? Very sad. How do I bitch? To whom do I bitch? I've always lived in Delhi. I've never lived anywhere else. It's a new city. I don't know. मुझे बहुत डर लग रहा है. तू डेढ़ महीने बाद, एक महीने बाद, you look back at this day, okay, and you'll be like, fuck, bro, it's amazing. सब कुछ तो सेट हो गया, सब कुछ तो हो गया. मैं कितनी मेरी ऐसी फालतू में भट रही. So today might be the last time I'm actually shooting my mother in Delhi. Maybe I think इसके बाद मैं Bombay move हो जाऊँगा. So here she is. Hello. I'm at your place now. By the time ना? हाँ, आ जाओ, चलो. Feels weird. ऊपर से थोड़ी बहुत guilt भी हो रही है अभी कि मतलब मम्मी पापा they're getting old and you know I'm leaving the city. My family is already gone through a lot. But if I don't do this now, when will I do it? पता नहीं मैं survive कर पाऊँगा कि नहीं. पता नहीं how. If I fail, I don't know if I can take it. ये होता रहता है बीच बीच में. कभी phases आते हैं when you feel like यार मेरा हो गया है अभी. Like I'm on the verge of just giving up. Even though I'm making this big decision, मुझे ऐसा लग रहा है कि यार मुंबई जाकर भी अगर कुछ नहीं हुआ तो how do I take it? I don't know. There have been so many points I've thought कि यार छोड़ नहीं जाता. Like let me just stop the house hunt and let's not go. रुक जाते दिल्ली में, कोई बात नहीं, करियर का जो हुआ हुआ, यहीं रुकते हैं, यही घर है, this is home. But then something inside me tells me that I've always run away from this and maybe it's time to just face it and see what happens. And yeah, if it doesn't happen, it doesn't happen. But try तो करते हैं ना, मतलब try करना तो बनता है. तो बॉम्बे की फ्लाइट बुक करके बॉम्बे जा रहा हूँ. वापस और कहाँ जाऊँगा. बॉम्बे की फ्लाइट बुक करके जा रहा हूँ टू लुक फॉर हाउसेस. मैं पिछले चार दिन में शायद टोटल 10 घंटे सोया हूँ. आई ऑल्सो फील थोड़ा सा ऐसे लग रहा है कि यार चल ठीक है, मे बी इट कुड बी एक्साइटिंग टू हैव अ न्यू प्लेस नाउ, न्यू सिटी. इट्स कॉलिंग मी, बुलावा आ रहा है. इट्स सो वियर्ड. आई नेवर बिलीव्ड इन दीज थिंग्स बट it's happening to me right now. It feels like everything is, you know, directing me towards this, ki this is the right time. Kaisi ye aawaze hain, and you know, people have tried so hard to convince me before, itne saalon se, ki mumbai shift ho ja, and I've not even thought about it. This time when I took the acting workshop, I think in March, Rachit told me you should move to Bombay. He just said one line. I still remember the look in his eyes, and something switched in me. I was like, I'm convinced. I don't know what happened. It was just a second. फिर मैं वापस आके मैंने सोचा है, मैंने क्या मज़े में हाँ बोल दिया है. Obviously मैं move थोड़ी हो जाऊँगा बॉम्बे. इतने सालों से सोचा हुआ है कि नहीं जाना बॉम्बे, दिल्ली में रहना है. 2 days later I get a call from my apartment जहाँ पे मैं अभी रह रहा हूँ दिल्ली में. उन्होंने बोला कि हमें आपको बताना था कि हम फ्लैट बेच रहे हैं. And I was like, shit, okay. Life is throwing me out of that house so that I can go to Bombay. Look who's here. Hi, I thought you were talking to someone. No.
सुकृति भी फ्लैट्स ढूंढ रहे हैं, हम दोनों साथ में फ्लैट्स ढूंढ, साथ में नहीं एज इन लाइक हम लोग सेम ब्रोकर के थ्रू सेम ही फ्लैट्स देख रहे हैं, हम दोनों में ही लड़ाई होगी। सुकृति तो डेफिनेटली शिफ्ट हो जाएगी, मैं भी होपफुली शिफ्ट हो जाऊंगा पूरी दिल्ली। पूरी दिल्ली आ गई है बॉम्बे में, हम लोग आ गए हैं दो भटके हुए दिल्ली वाले बॉम्बे में घर ढूंढने, और हम डिनर कर रहे हैं यहाँ पे, हम डिनर भी कर रहे हैं यहाँ पे। सुकृति इज इन हर एलिमेंट राइट नाउ, आई थिंक आई आल्सो टुक लाइक 15 मिनट्स नैप्स, एनर्जाइज्ड। मेरे बुरे हाल हो गए हैं बॉम्बे में घर देखते देखते, सब चीज़ें इतनी महंगी हैं, एक तो लाइक रेंट इन बॉम्बे इज़ क्रेजी, ऊपर से इतनी घटिया नेगोशिएशन स्किल्स हैं मेरी, बार्गेनिंग मुझसे होती नहीं, नेगोशिएशन मुझसे होता नहीं, मैं पता नहीं क्या करने आया हूँ इस धरती पे। प्लस आई एम कंफ्यूज बिटवीन लोकेलिटीज़, आई एम कंफ्यूज बिटवीन व्हाट आई एम लुकिंग फॉर इन अ हाउस, खुद इतना बिग पाइसिन एनर्जी है मेरे में, इतना इनडिसाइसिव हूँ, समझ नहीं आता चाहिए क्या। आई एम टेकिंग दिस स्टेप एट अ स्टेज इन माई करियर व्हेन आई एम सो कंफ्यूज, इंस्टाग्राम पे इतनी बुरी एंगेजमेंट गिरी हुई है अभी मेरी, और मुझे ऐसा लग रहा है कि यार मैं क्या करने के लिए शिफ्ट हो रहा हूँ, पता चले शिफ्टिंग के चक्कर में जो मैं काम करता हूँ वो भी बंद ना हो जाए। इट्स सो मच अनसर्टेनिटी विद कंटेंट क्रिएशन, इट्स माइंड बॉगलिंग। आई थॉट आई विल वॉक अराउंड टू सी द लोकेलिटी, आधा गाड़ी तो ऐसी हो गया है। गाइस मैं थक चुका हूँ घर ढूंढते ढूंढते बॉम्बे में, आई हैव सीन अबाउट 20-30 हाउसेज इन द लास्ट 2 days, और मैंने उससे पहले और देखे हैं। आई एम टायर्ड, आई डोंट नो व्हाट टू डू, आई एम इन बॉम्बे सिंस 3-4 days नाउ, एंड समझ नहीं आ रहा है मैं अभी वापस दिल्ली जाऊँ, ब्रेक लूँ, फिर से आऊँ। देर इज़ अ ब्यूटिफुल हाउस जो मुझे बहुत पसंद आ रहा है, लेकिन उसमें इतना छोटा कमरा है कि उसमें या तो बेड ही आ सकता है या तो इंसान ही आ सकता है। कोई घर पसंद आ रहा है तो वो बहुत एक्सपेंसिव है, कुछ पसंद आ रहा है तो उसके सामने कंस्ट्रक्शन चल रही है। लाइक बॉम्बे के बुरे हाल हैं यार अभी। एक अच्छा है जिसमें बैल्कनीज भी हैं, बट उससे निकलते ही इतना गंदा ट्रैफिक लगता है, आई कांट इमेजिन लिविंग लाइफ देयर, इट्स जस्ट रियली बैड। मुझे तो अभी तक मैप ही नहीं समझ आया बॉम्बे का, ऊपर से मानसून शुरू होने वाला है बॉम्बे में, मुझे अपनी आंखों से मॉनसून आता हुआ दिख रहा है ना, आई एम ड्रेडिंग इट सो मच। ये हर दिन थोड़े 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 ज़्यादा क्लाउड्स बढ़ते जा रहे हैं, आई नीड टू फाइंड अ फ्लैट एएसएपी एंड शिफ्ट एएसएपी, क्योंकि मेरे को बारिश में नहीं अटकना। I made a new friend in Bombay. That's Tanya, and Tanya's showing me around in Versova. Oh my God! And she really likes this place. Yeah, I think it's so beautiful. It reminds me of like one of those small Pune localities. Oh, this is nice. Yeah. हम brokers ढूंढने की जगह घर ढूंढ रहे हैं सीधा सड़क से। इतने सालों से मुझे लोग बोल के थक गए कि तुझे एक्टिंग करनी है तो यू शुड बी इन मुंबई, और मैं इतने सालों से अवॉइड कर रहा हूँ, आई हैव ऑलवेज मेंटेन कि मुझे मुंबई नहीं शिफ्ट होना है, बट मान गया मैं मुंबई शिफ्ट होने के लिए, बट आई हैव डिसाइडेड टू बेट ऑन माई सेल्फ। ऑनेस्टली ऐसा लग रहा है कि तुम सिर्फ शहर बदल रहे हो, बट इट्स सो मच मोर देन दैट, इट्स अबाउट टेकिंग दैट वन चांस। हर बार मैंने सोचा था कि मुझे मुंबई नहीं शिफ्ट होना, क्योंकि मुझे डर लगता है व्हाट इफ यू नो मैंने एक ड्रीम देखा है, व्हाट इफ दैट ड्रीम डजंट गेट फुलफिल्ड, आई बी हार्ट ब्रोकन, आई वुड नो हाउ टू टेक इट, इसलिए मैं कभी मुंबई शिफ्ट ही नहीं होऊंगा। सो दैट इवन इफ थिंग्स डोंट वर्क आउट आई कैन ऑलवेज से यू नो कि यार यू नो अगर मैं मुंबई शिफ्ट हो गया होता ना तो ये हो जाता, बट व्हाट हैपेंस व्हेन यू एक्चुअली मेक दैट मूव एंड व्हाट इफ थिंग्स स्टिल डोंट वर्क आउट फॉर यू, आई डोंट नो। मैं भी थोड़े नेगेटिव माइंड स्पेस में हूँ, मुझे बहुत ज्यादा एंग्जाइटी हो रही है पिछले कुछ हफ्तों से, मैं प्रोक्रेस्टिनेट कर रहा था, बिकॉज़ लाइक हो सकता है कुछ हो जाए कि मैं डिसाइड करूँ कि मैं नहीं जा रहा मुंबई, तभी रुकते हैं, बट अब हो रहा है, आई एम मूविंग टू मुंबई, आई शुड बी एक्साइटेड, बट आई एम वेरी एंग्शियस राइट नाउ। दिस ब्रोकर जस्ट कॉल्ड मी एंड ही टोल्ड मी कि उस सोसाइटी में ओनर को तो आपकी प्रोफाइल पसंद है, लेकिन सोसाइटी को प्रॉब्लम है बैचलर से, क्योंकि अपेरेंटली मुझसे पहले कोई सिंगल बंदा आके रहा था और उसने बहुत रकस क्रिएट किया था, एंड जैसे ही मुझे लगने लगा कि मुझे फाइनली घर मिल रहा है वो भी चला गया। माई अपार्टमेंट बैक इन दिल्ली, वो लोगों ने मेरे पे टाइमलाइन रखी हुई है कि तुम्हें इस डेट तक खाली करना है, सो आई डोंट नो, आई माइट जस्ट बी होमलेस इन द मिडिल, आई एम सॉरी इफ आई एम क्रिविंग टू मच, बट द लास्ट 7 days मैंने धूप में घर ढूंढते ढूंढते बिताया, तो मेरा थोड़ा दिमाग खराब हो रहा है, आई एम लूजिंग अ लिटिल बिट ऑफ पेशेंस विद द ब्रोकर्स एंड एवरीथिंग। I don't know how many days it's been in Bombay. I have extended my stay indefinitely. I've run out of clothes. Just hustling every day to find the right house. नहीं मिल रहा है, कहीं पे कुछ कमी है, कहीं पे कुछ कमी है, कहीं पे ट्रैफिक है, कहीं पे पानी भर जाता है बारिश में, कहीं पे इतने बड़े बड़े सोफे रख रखे हैं घर के अंदर। Let's hope मैं आज final कर पाऊँ कुछ। आवाज़ आती है? इस रूम में आवाज़ आती है?
Also, you guys remember Tanya, जिसने मुझे वर्सोवा घुमाया था उस दिन. She's a lovely, lovely person. And she was like, देखो कोई भी help चाहिए हो मुझे बताइए. And she's very helpful. By the way, that day when we went to crockery shopping, she gifted me a cup from there. Really sweet of her. Feels like I've made my first friend in Bombay. Yeah. कल पता नहीं क्या होगा. कल पता नहीं मुझे घर मिलेगा नहीं मिलेगा. I don't know. And honestly, at this point, मुझे उतनी टेंशन नहीं हो रही. I feel weirdly calm. It's like नहीं मिलेगा तो दोबारा आके ढूंढ लूंगा और क्या. But after 7 days in Bombay, I may have found a house. अभी बात पक्की नहीं हुई है, but I have just came back from the meeting and it went well. And it's a very pretty house. Let's hope. Yay! I don't know. I'm excited, but I'm also very scared कि मैं कैसे manage करूँगा एक नई city में. मैं घर से दूर कभी रहा ही नहीं हूँ यार. मुझे अभी I just need to make one call to confirm the house. अब मुझसे हो नहीं रहा है. I'm such an overthinker कि मुझे वो चाहिए घर. I know I've discussed it practically with 6-7 people. They've all told me कि हाँ confirm कर खत्म कर. ऐसे मैं कभी खुश नहीं हो सकता लाइफ में. My sister is here. The house is a mess. Hi. I am going to Bombay. Hi Zupu. Hi. आ जाओ. पर आप बॉम्बे आओगे मेरे घर आओगे जुबिन? हाँ तो एक हफ्ता. बाय बाय जुबू. I am in Delhi for 4 days. फिर मेरे को वापस बॉम्बे जाके अपनी लीज साइन करनी है. फिर वापस आना है, सामान चढ़वाना है ट्रक में, फिर वापस बॉम्बे जाना है उसको रिसीव कर. इट्स लाइक द नेक्स्ट 2 weeks are going to be mad. कुछ ब्रांडेड काम ले लिया है. लाइक आई हैव टू मेक सम ब्रांडेड वीडियोस. आई वाज वेरी एक्साइटेड टू वर्क विद दीस ब्रांड्स, सो आई टुक इट अप, बट आई डोंट नो हाउ टू हैंडल इट नाउ. दोस्तों से मिलना है, फेयरवेल करनी है. एवरीबॉडी इज लाइक फेयरवेल कब है तेरी, फेयरवेल कब है, फेयरवेल. यू कांट बी लीविंग द सिटी एंड नॉट डूइंग अ फेयरवेल. कब करूं मैं फेयरवेल? हेलो, हाय, मिल गया मुझे घर. मिल गया मुझे घर बॉम्बे में. जा रहा हूँ मैं बॉम्बे. कब? अच्छा, हमें छोड़ के जा रहे हैं. मेरा बेटा बॉम्बे जा रहा है मुझे छोड़ के. कब जा रहा है? 15 से मिल जाएगा घर, लेकिन मुझे 2 दिन चक्कर लगाने पड़ेंगे बीच में शूटिंग के लिए. क्यों? शूटिंग कह रहा हूँ, सॉरी, शिफ्टिंग के लिए. शिफ्टिंग के सामान तो एक बार में लेके जाएगा ना? हाँ, एक बार में लेगा ट्रक में. अच्छा, बुरा नहीं लग रहा है आपको? खुश हो रहे हो? अरे, तेरा करियर ज्यादा बेटर है या बुरा लग रहा है? ओहो, करियर तो सही बात, पर मैं तो अपने लिए कर रही हूँ. कभी कभी मैं भी बॉम्बे आऊंगी ऑडिशन देखकर, कहीं ना कहीं मेरा सिलेक्शन भी हो ही जाए. तेरे को ज्यादा खुशी हो रही है? मेरे को खुशी नहीं हो रही है. मेरे को समझ नहीं आ रहा मुझे क्या लग रहा है अभी. नहीं, तुझे खुशी हो रही है? मौसी हेलो बोलो मेरे व्लॉग पे. हेलो, मेरी मौसी है, पापा है, मम्मी आम खा रहे हैं सबके सब. अभी दिल्ली में इतना अच्छा मौसम हो रखा है, मैं सारे काम वाम छोड़ के, सब पैकिंग वैकिंग छोड़ के एक वॉक पे आ गया हूँ इन दिस ब्यूटीफुल पार्क जो मेरे दिल्ली वाले घर के बगल में है. एंड आई रिमेंबर जब मैंने ये वाला घर लिया था, आई वाज लाइक कि मैं रोज़ इस पार्क में आऊँगा, जॉगिंग करूँगा, वॉक्स पे आऊँगा. इट्स वेरी पीसफुल, इट्स वेरी ग्रीन. आई डिडंट कम हियर इनफ. आई एम गोना मिस दिस ह्यूज पार्क्स इन बॉम्बे. पता नहीं इतने बड़े पार्क्स वहाँ होते कि नहीं होते हैं. तो आज मेरी अपने कॉलेज फ्रेंड्स के साथ फेयरवेल है. ऐसा लग रहा है पता नहीं क्यों इतना कुछ बदल रहा है लाइफ में. सब लोग इधर उधर जा रहे हैं. तनिका इज ऑल्सो मूविंग टू सम अदर सिटी. शी इज मूविंग टू रियाद इन सऊदी अरेबिया. हमारा बर्थडे भी साथ में है, हमारी फेयरवेल भी साथ थी, बट शी कांट इवन मेक इट टू द फेयरवेल क्योंकि उसको चिकन पॉक्स हो गया है. सो आई डोंट नो व्हेन आई गेट टू मीट हर. मीटिंग इन दिस रियली स्मॉल बार इन डेफकॉल सिंस इयर्स. हम लोग हमेशा से वहीं पे मिलते हैं. व्हाट डिड यू आस्क नताशा? यस, हाउ ओपन डू यू कम अंकुश? Will, that's also Delhi. Very personal. To Delhi. You can't say all of this in my vlog. LIIT after I don't know how many years. Cheers. Sai, yahan pe meri family ke liye aayi hi nahi hai. Kyun ja raha hai? Main Bombay mein kaam dhoondne ja raha hu guys. Main actor banne ja raha hu. I wish that Ankush gets a lot of work in Mumbai. The first EP from your brand from Mumbai come to us. This is the calling, and I hope you're answering a calling in life. And if that is what it is, then it will take you wherever you need to be. मैंने तुझे सारे कुछ भी खाया है. चिकन है ये? तुझे मैं बॉम्बे जा रहा हूँ उसकी नहीं पड़ी है. I hope you actually start liking Bombay. I wish this is the right decision. I just came to visit my parents.
and there are about 5-6 din bache hain before I move to Bombay. I'm just dropping off some stuff ghar pe, and now that feeling has started to set in ki main ja raha hun. Mummy papa are also like behaving fine, but I'm sure they're sad. First half of the day I feel very excited ki main ja raha hun kahin dusre shehar mein rehne and all that. Fir second half of the day mein mujhe suddenly aise I get these jolts of unsurety and sadness. अभी काफ़ी बातें बातें करी मैंने मम्मी वापस, आई वॉन्टेड टू व्लॉग इट बट देन आई डिडंट फील लाइक, वी वर जस्ट टॉकिंग एंड यू नो डिस्कसिंग बॉम्बे एंड एवरीथिंग. कल उसकी लीज साइन हो जाएगी तो कल ऑफिशियली आई विल हैव हाउस इन बॉम्बे, देन आई स्टार्ट मूविंग. अभी सब कुछ पैक वैक करना है. देयर आर सो मेनी मेमोरीज अटैच्ड टू दैट अपार्टमेंट जिसमें मैं अभी रह रहा था, बिकॉज दैट्स द फर्स्ट टाइम आई मूव्ड आउट ऑफ माई हाउस एंड पिछले 2 साल इतना कुछ हुआ है लाइफ में. दैट्स बीन माई स्पेस. पता है सुन सके ना बस कोई दीवारें दरमियां है, आरजू ढूंढे खुशी के ठिकाने लफ्जों में कैद. एज अ कॉन्टेंट क्रिएटर तुम कॉन्स्टेंटली डरे रहते हो कि तुम्हारी रेलिवेंस खत्म हो जाएगी, तुम्हारी एंगेजमेंट नहीं आ रही है, एल्गोरिदम चीज़ें पहुंच नहीं रही हैं, व्हाटएवर. ये सब ऑलरेडी रोज चलता रहता है. नाउ इफ आई मूव टू अ डिफरेंट सिटी माय फियर इज दैट आई डोंट नो मैं कितना कंसिस्टेंटली कॉन्टेंट बना पाऊंगा. नई जगह पे अडेप्ट होने में टाइम लगता है और जब तक तुम उस मेंटल स्टेट में नहीं होते तुम क्रिएटिवली नहीं सोच सकते. सो आई एम गोइंग देयर टू चेज समथिंग एंड व्हाट इफ वो चेज करते करते आई लूज व्हाट आई ऑलरेडी हैव. पर अब तो कर रहे हैं, अब तो घर ढूंढ लिया, अब तो लीज साइन हो रही है, अब तो बैकआउट भी नहीं कर सकते. सो आई गेस दिस इज हैपनिंग नाउ. मुंबई प्लीज बी काइंड टू मी. चलो मुंबई चलो, और क्या, नया घर, नए दोस्त, नया शहर. सो फिल्मी, बिल्कुल फिल्मी फील नहीं हो रहा है लेकिन. मौसम के तूफान कब होंगे किनारे. आज मेरी लीज साइन नहीं हुई, अब वो कल साइन होगी. तो आज मुझे हल्का सा बेटर लग रहा है सरप्राइजिंगली. वियर्डली इनफ थोड़ी सी एक्साइटमेंट हो रही है. आई डोंट नो इफ यू गाइस नो बट शिबानी हैज ऑलरेडी शिफ्टेड टू बॉम्बे. तो मैं दिल्ली से थोड़ा बहुत सामान लाया हूँ उसके घर पर ड्रॉप करने के लिए. शी इज बीन हेल्पिंग मी आउट अ लॉट विद एवरीथिंग एंड मैं अभी उसके घर. शी इज हियर. शुरू हो गया हम बॉम्बे के बारे में क्रिप करना. एक तो शिबानी का घर इतना सुंदर है, लड़कियां पता नहीं अलग लेवल का घर बना के रखती है. मेरी कल लीज साइन हो रही है. ओह माय गॉड, शिबानी मुझे पेप टॉक दे रही है. So much going for you. You have a lot of things in place. All these intrusive thoughts. It's just your mind playing tricks with you. ये काफी बड़ा risk है. और ये बहुत बड़ा risk है यार. और I went through each and every spectrum of this emotion. Yeah, just now. 2 months ago, till the last minute, I was like, मैं भाग जाती हूँ. मैं अभी अभी उठा हूँ, आज मेरी लीज साइन होने वाली है एंड आई एम ट्राइंग नॉट टू ओवरथिंक एंड इफ एवरीथिंग गोज वेल आई विल हैव अ हाउस इन बॉम्बे. आई विल बी अ बॉम्बे बॉय, आई डोंट नो. थोड़ी एक्साइटमेंट भी हो रही है, आई एम नॉट गोना लाई. हो गया गाइस, इट्स डन. आई हैव साइंड द लीज. आई एम ऑफिशियली मूविंग टू मुंबई. एक्साइटमेंट हो रही है. इट वॉज अ बिग डिसीजन. आई फील पॉजिटिव. एक हार जाओगे. ऑटो भी मिल गया एक बार में. It's a good sign. I'm a Bombay boy now. I don't know why I'm doing this, but yeah. और इस एक्साइटमेंट के बाद ही हम ट्रैफिक में फंस चुके हैं. Great sign. Great. Great job, Mumbai. I'm moving to Mumbai. Yeah. I love it. I'm moving to Mumbai. He's taking all the credit. Only like 30% is his credit. Listen, I provide security. That's true. Now we have to walk like this. In Bombay, we just walk because it's the same time as car. So you get used to this. Do people constantly sweat in Bombay? Yeah. I'm tired of sweating. It's like I'm sweating 24/7. Yeah, that's the humidity vibe. The best thing is you have a shower and you come out and you don't know if the shower is still on. I thought Bombay people are punctual. Yeah, they're fakeus. So I can fake punctual. One Bombay person who's honest about how people are like in Bombay. बेचैन रहना बुरी आदत है लेकिन मुझे बेचैन रहने की बहुत लत है, न जाने क्यों ये होता है.
शिफ्टिंग शुरू हो चुकी है, द पोर्टो क्रू इज हियर, दे आर रैपिंग अप एवरीथिंग। कहते हैं फरिश्ता तेरा ख्याल रखेगा, पर फरिश्तों से मेरा भरोसा उठ जाना। एवरीथिंग इज बीइंग पैक्ड वेरी केयरफुली। अब क्या करें हम? मुझे ऐसा लग रहा है जैसे मूवीज में दिखाते हैं ना, व्हेन पीपल आर मूविंग आउट ऑफ देयर हाउस आफ्टर अ ब्रेकअप, तो ऐसे चीजों को देखते हैं, उनको ऐसे यादें आती हैं। मेरे साथ अभी वही हो रहा है, एक्चुअली हो रहा है। आई एम लुकिंग एट थिंग्स एंड आई एम लाइक यार ये उस टाइम लिया था। Last 2 years in this house have been beautiful. I've really found myself in this house. So. Sura mujhe bhi samjhao na, main kyun pareshan. Main kyun pareshan. This is giving me deja vu of the time when I moved in here, जब ये पूरा खाली था और मैं इसे कुर्सी पे बैठ के खाना खाता था। What a journey since then. It's so weird that you get attached to like houses that you don't even own. यानी दो साल में मैं इतना कैसे अटैच हो गया उस घर से? I still remember when I first saw this house. It was a mess. It was so dirty. I was just like, यहाँ मैं कैसे रहूँगा? But अच्छी vibe थी घर की. It just felt like this could be home, so I moved here. And now I'm moving out. I really think that he's gonna make like a very senti vlog, and then he's gonna get senti on account of the vlog, and then he's gonna make everyone senti around him. So मेरे farewell पे भी late आया है. देखो शर्म नहीं आती है. तुम में से कोई नहीं रोएगा? नहीं बिल्कुल हमें आए नहीं रहा रोना. Try कर ले. Glycerin, glycerin लेके घूमता होगा ना तो तो हमें देने. Uncle, we're really gonna miss you. ये व्लॉग बिल्कुल सेंटी नहीं बनने वाला, ऐसे तो दोस्त है मेरे, किसी को कोई दुख नहीं हो रहा है मेरे जाने पे। ये भाई साहब 2 घंटे लेट आए मेरे फेयरवेल पे। आई एम टेलिंग यू सारे कमेंट्स में लोग तेरे फ्रेंड्स ये बोलेंगे दैट ये सब झूठ है, ये अंकुश व्यूज के लिए करता है, ये सबको रुलाने की कोशिश करता है। बट एक्चुअली मतलब जा भी कह रहा है बॉम्बे, दैट्स लाइक गोइंग फ्रॉम दिल्ली टू नोएडा। माइग्रेटरी बर्ड, यू आर फ्लाइंग ऑन अ प्लेन। भाड़ में जाओ यार। आई एम वेरी सैड अंकुश आर लीविंग, अब मुझे रियलाइज हो गया दैट इट्स वेरी सैड। Then why are you laughing? No, my lipstick is smudging. That's how sad it is. Makes no sense. ये लड़कियाँ बहुत जुगाड़ू होती हैं, मैं बैग में दूसरी चप्पल लेके घूम रही हैं। I'm going to miss these nights. Bye. Don't be sad, guys. Okay, bye bye. Okay, bye bye. Don't be sandy. Telling you, we're going to see you more. It's for sure. लिख के ले ले, मैं खून में लिख के दे सकती हूँ। नहीं, please don't do that. Okay, bye. हाँ अभी हो रही है, कपड़े पैक हो रहे हैं। मैं नहीं लूंगा। क्यों नहीं? नया लेगा? अच्छा तू शादी कर ले, तेरी सारी ड्रेस बच जाएगी। चुप रहा यार। आपने कितनी प्रैक्टिस करी है पापा पैकिंग की? आप इतने तमीज से कैसे करते हो? पैकिंग तो काफी टाइम से कर रहा हूँ ना मैं। जयपुर जी। अच्छा प्रोफेशनली कर रहे हो? हेलो। बेसिकली यूटिलाइजेशन ऑफ एरिया सबसे बड़ी चीज है। मम्मी अभी एक शूट पे गई थी गढ़वाल, पापा को उनका एक्टिंग डेब्यू मिला है। क्या प्ले किया आपने? मम्मी का हस्बैंड। हां हस्बैंड का रोल किया था। तो आप एक बार डायलॉग बोल के सुनाओ जरा। अरे भाइयों बहुओं के भरोसे क्यों बैठी हुई जाके खाना लेकर? गढ़वाली में, गढ़वाली में। अरे बोरियो भरोसे के लिए बैठी छे जब खानो लेतो। ओहो हो, ये मेरे ऊपर चढ़ के बैठ गया। हेलो everybody, farewell gift. Yes, so every time anybody opens a gift, Foo and Panda think that it's for them. It's not for you, it's for Ankur. Please open this aesthetically. I can't handle it. When you were buying your gift, Devanshi had this opinion. I need to give something to Ankur so that he remembers me. Otherwise, he'll forget me after he's gone. I'm not gonna forget you, idiot. That's Namrita. Vlog me dikha raha hu. Devanshi, do you think I can survive Bombay? If you can survive so much bad aesthetic, I'm sure you can survive most. Namrita, do you think I can survive Bombay? I think you'll come back today. No, no, I think he can definitely survive. Ankush is a Delhi boy. He's a Mayur Vihar boy. And he's also very career oriented. So he knows what's good for him and what he wants. Namrita was my first and the only boss that I've had. Yeah.
बॉस कौन बोलता है? जब आप मेरे बॉस थे तो आप बोलते थे। हम लोग लास्ट डिनर पे आए हैं, फेयरवेल डिनर। अच्छा ठीक है, मतलब फेयरवेल डिनर। आप दोनों लेट हो मेरे फेयरवेल पे। आपको बुरा नहीं लग रहा है कि मैं जा रहा हूँ? कोई इमोशन नहीं है आपके अंदर? सेंटीमेंटी नहीं होने वाले हो आप? बुरा तो लग रहा है, लेकिन ये भी खुशी है कि जब तुम वहाँ आगे जाके अपना करियर और अच्छा कर सकते। अच्छा, बाकी तो सेंटी क्यों नहीं हो रही है? तुझे क्या पता वहाँ क्या चीज़ होती है? वहाँ क्या चीज़ होती है? वहाँ क्या चीज़ होती है? यू नेवर नो। असली इन्फ्लुएंसर्स को देख रहे हैं यहाँ पे, सेल्फीज लेके देख रहे हैं। ओके चलो, कोई मैसेजेस हैं मेरे लिए? मैं बॉम्बे जा रहा हूँ। सेंटी तो कोई नहीं हो रहा है यहाँ पे। क्या मुझे बोलने तो दे, मैसेज करके गायब हो जा रहा है। गार्बेज आउट, गार्बेज आउट। आई कांट बिलीव इट, मेरी फेयरवेल पे हो रहा है। मुंबई की सारी अंडरवर्ल्ड पार्टीज में जाके सारे अंडरवर्ल्ड के लोगों से अच्छे कनेक्शन बना सकते हैं। तुम्हारा बड़ा अंडरवर्ल्ड बॉम्बे जा रहा है, इसके लिए तो है कि तेरे कैरियर के लिए जरूरी है। कुछ बोलना चाहते हो? हाँ बिल्कुल बोलना चाहती हूँ कि तेरे बॉम्बे जाने से पहले एक बहुत अच्छा डिनर मैंने साथ में किया, और अपने बच्चों के साथ रहना मुझे अच्छा लगता है। मुझे तो घर से निकाल दिया इतनी जल्दी। टाइम टू से गुड बाय टू दिस ब्यूटीफुल हाउस। जो सोचा वो होता, होता वही जो सोचा नहीं। लिखी किसके लिए, किसके लिए वो तो सोचा ही नहीं। अरे कुछ सोचा नहीं, खुद से दूर सोच में भूल गए सब। Let's do this. Thank you so much for watching this vlog. I hope you guys understood what I was feeling throughout this last 1 month, and I'm ready for Bombay. Hoping it'll be good. And I'll see you guys in the next vlog. There is going to be a next vlog because I'm going to vlog just moving to Bombay and spending my first week there, first month. I don't know. We'll see. And I'll see you guys very, very soon. Senti vlog is called the video. Subscribe करने को नहीं बोलूँगा, समझा रही? Subscribe करो जाके। नहीं डांट नहीं रहा।